कराची से लोग अपनों में ईद मनाने के लिए, अरे भाई आ जाओ, पिछली दफ़ा भी चले गए थे। तो कराची से लोग अपनों में ईद मनाने के लिए चले गए कराची से लोग अपनों में ईद मनाने के लिए जा रहे हैं। तो ये है कि ईद का मौका है, बड़ी ईद तो हल्का सा हंसी मजाक। तो ये कि ईद आ गई और मेरा यार नहीं आया, मैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं कहूँगा, क्योंकि ये है कि ज़िंदगी में हमेशा ये कि छोटी छोटी चीज़ों को एंजॉय करना चाहिए। तो ये है कि ये तो खैर मैं इंट्रो के लिए बना रहा हूँ। सबसे पहले आप ये वीडियो देखेंगे, उसके बाद जो रेल फैनिंग और ईद स्पेशल जो ट्रेन चली तो वो मैंने यहाँ पे कैप्चर की। तो ये है कि वो कहते हैं ना कि तुझसे इश्क दूसरा है मेरा, मेरी पहली मोहब्बत है रेल। तो खैर पहली मोहब्बत और ये है कि दूसरी मोहब्बत जो है रेल तो खैर रहेगी अपनी असल मोहब्बत के साथ रेल का सफ़र इंशाल्लाह अल्लाह ताला सबको नसीब फरमाए। तो ये है कि और एक भी शेर है कि गुर्बतों में कुछ अजीब फासले पड़े कि मुझे है आशना की तलब आशना के होते हुए। तो ये है कि आशना तो है और ये कि आशना की तलब ये है कि जगह जगह रेल फैनिंग के लिए जाना और ये कि ट्रेन्स देखना, रेलगाड़ियों पे सफ़र करना और बहुत सी चीज़ें करना। तो ये है आशना की तलब जो हमेशा रहती है। तो आप सबको ईद मुबारक, ईद उल अज़हा की मुबारक, बड़ी ईद, बड़ी खुशियाँ। सबसे पहले अपने रेल फ़ैन दोस्तों को, रेलवेज़ एम्प्लॉइज़ को, और ये है कि तमाम उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अज़हा की ढेर सारी मुबारकबाद। अल्लाह ताला हज को कबूल फ़रमाए लोगों के और हमारी कुर्बानियों को कबूल फ़रमाए। ऐसे ही हमें अपने अनाओं को भी कुर्बान करना है और आपस में इत्तेफाक और प्यार मोहब्बत से ज़िंदगी गुजारनी है। तो अल्लाह ताला सबके लिए आसानी का मामला फ़रमाए। तो ये कि ईद स्पेशल या आप वीडियो देखेंगे, उसके बाद और रेल फैनिंग तो मैं अपनी कज़न से भी आपको मिलवाता हूँ। जैसे मैं उनको आज छोड़ने आया था, स्पेशली उनके लिए आया हूँ मैं। तो ये कि उनसे भी आपकी ज़रा मुलाकात मैं करवाता हूँ। ऐलान हो रहा है किसी ट्रेन के लिए या पता नहीं किस चीज़ के लिए। तो ये है कि तो शाह हुसैन एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 से रवाना होगी, जिसमें मेरे कज़न ने जाना है। तो ये है कि बस, और मैंने क्या कहना था, बस अल्लाह ताला हमारी उम्मत के हाल पे रहम फरमाए, ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमाए जो मज़लूमियत का शिकार हैं। अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए। तो बस दुआ है अल्लाह ताला हमें आपस में प्यार मोहब्बत से रहने वाला बनाए। तो बस ईद की मुबारकबाद देनी थी आप लोगों को। तो ये कि बस चलते हैं, और बाकी है कि ये इंट्रो है तो आप इसके रेल फैनिंग देखेंगे, ये ज़रा अंधेरे में है। तो ये है कि अल्लाह आपका भला करे, क्या कहते हैं, वो ज़रा रोशनी में तकरीबन मगरिब की अज़ान के वक्त ईद स्पेशल ट्रेन चली थी, तो उधर से फिर आप रेल फैनिंग देखेंगे। तो ये है कि ये ईद वाले दिन व्लॉग आएगा, 4 जून है, तो इंशाल्लाह 7 जून को आप ये वीडियो देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो सबसे पहले आप सबको बड़ी ईद की बड़ी मुबारकबाद। तो ईद उल अज़हा है, तो खैर ये कि ये वीडियो तो खैर ये है कि आज तारीख़ है 4 जून सन 2025 बुध का दिन है। तो मेरे पीछे आप देख सकते हैं ZC30 6314 के साथ अब ईद स्पेशल ट्रेन, 5वीं ईद स्पेशल और आखिरी ईद स्पेशल बड़ी ईद की, ईद उल अज़हा की, आज कराची गंज रेलवे स्टेशन से बस रवानगी के लिए तैयार है। तो यह है कि मैं लेट हो गया था, तो इस वजह से नहीं आपको कोचेज़ के बारे में बता सका, ना ही इसके रूट के बारे में इतना बता सका। तो अभी मैंने खुद भी देखा नहीं है, तो जो भी इसका रूट होगा और जो इसमें क्लासेस होंगी उसके बारे में आपको बता दूँगा। तो बस ये रेडी है पीछे ZC30 के साथ, बस अभी कुछ मिनट में यहाँ से रवाना हो जाएगी। तो ये है कि आप सबको ईद मुबारक। तो अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हालात को ये कि ठीक फरमाए और आसानी फरमाए। जहाँ कहीं भी मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, ख़ास तौर पे फ़लस्तीन गज़ा के मुसलमानों, कहीं भी किसी मुसलमान, किसी इंसान जहाँ कहीं भी मुश्किलात के शिकार हैं, मज़लूमियत के शिकार हैं, अल्लाह ताला सबकी मदद फरमाए। और मुल्क पाकिस्तान ख़ुसूसन शहर कराची में भी अल्लाह ताला रहम फरमाए कि जैसे कि अभी ज़लज़ले की जो हालात चल रहे हैं, जो बेचारे ये है कि जहाँ कहीं ऐसे किसी इलाके में रहते हैं जहाँ ज़्यादा ख़तरा है, अल्लाह उन सब के लिए आसानी फरमाए। खैर मैं रिसेंटली ट्रेन में ट्रैवल कर रहा था, तो बेचारे खुले मैदानों में प्लेटफॉर्म पे स्टेशन पे बैठे हुए थे, वहाँ पे ये है कि अपनी जान की हिफाजत के लिए। तो अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमाए और अल्लाह तमाम मामलात में यह है कि जो मुश्किलात हैं हमारे मुल्क में लोगों को, अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी का मामला फरमाए। और ये कि हमें भी हदायत है कि हम आपस में इत्तेफाक रखें
और आपस में प्यार मोहब्बत से रहें, और ये कि अल्लाह ताला के अहकामात को हम लोग पूरा करें। तो खैर आप ईद स्पेशल ट्रेन को रवाना करते हैं, और ये कि फिर मेरे कज़न हैं उनको भी मैं छोड़ने आया हूँ, तो उनसे भी आपको मिलवाते हैं इंशाल्लाह। डिपार्चर विसल हो रहा है अब ईद स्पेशल ट्रेन का ZCU30 6314 के साथ। ज़रा पीछे की तरफ चलते हैं, उस तरफ से इसका क्या कहते हैं डिपार्चर बनाते हैं, हटकर ज़रा। खैर ये लास्ट विसल हो जाए उसके बाद। रेलवे ऑफिशियल्स भी आए हुए हैं ईद स्पेशल को रवाना करने के लिए। तो फाइनल विसल भी हो चुका है, अब ट्रेन मूव होगी। GO40 952 खड़ा हुआ है किसी ट्रेन के लिए। इसका आइडल साउंड, इसने किसी ट्रेन के लिए जाना होगा। डाउन ZBKC 52 से पर एक शंटिंग पर मसरूफ़। तो ये रवाना हो रही है अब ईद स्पेशल ट्रेन, 5वीं और आखिरी कराची की बड़ी ईद की। ZCU30 6314 लीड कर रहा है तो मैंने तो रूट भी नहीं इसका देखा, पर ये पता था टाइमिंग क्या है, 7:30 चलना है। तो प्लेटफॉर्म नंबर 1 की तरफ मैं आ गया हूँ, आगे की तरफ अब में। तो ये GMU30SR अपना शेर 47 18 है। तो बेचारे शंटिंग्स और कुछ गुड्स ट्रेन को लीड करते हैं। तो 4 जनरेशंस GMU30 अपना, RGU24, ZCU30 और GO40। ईद स्पेशल है ये, ईद स्पेशल। तो कोच नंबर 1 लगी हुई है, इकॉनमी क्लास CFI। कराची से लाहौर जा रही है ईद स्पेशल।
अब AC स्टैंडर्ड लगा हुआ है। 8 इकॉनमी क्लास कोचेज़ के बाद अब AC स्टैंडर्ड, फिर लगा हुआ है AC बिज़नेस CNR, और लास्ट में पावर मैन। यानी 11/22 का लोड है, जिसमें से 8 इकॉनमी क्लास कोचेस, एक AC स्टैंडर्ड CFI, एक CNR बिज़नेस क्लास और एक CNR पावर मैन। तो कराची से लाहौर जा रही है ये, बाकी इसका रूट और ये फेयर भी मैं मेंशन कर दूंगा, मुकम्मल जो फेयर है। तो कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 से निकल चुकी है अब ईद स्पेशल। तो ये कि मेरे कज़न ने आज जाना है 43 अब शाहहुसैन एक्सप्रेस पर, तो खैर हो सकता है वो लेट होगी, आधा घंटा, पौना घंटा, बल्कि इससे भी ज़्यादा लेट हो सकती है। तो ये कि चलते हैं, जनाब से मिलते हैं अब थोड़े वक्फे के बाद, जब और ट्रेन्स का टाइम होगा तो इंशाल्लाह आपसे तब मुलाकात करते हैं। तो अल्लाह ताला तमाम परदेसियों को खैर आफियत से लेके जाए, जो अपने शहरों में ईद मनाने के लिए जा रहे हैं, इनकी ईद अच्छी जाए, हम सब की ईद अच्छी जाए और अल्लाह ताला हम सब पे रहम करम फरमाए। तो चलें इंशाल्लाह जब अगली ट्रेन्स का टाइम होगा तो आपसे तब मिलेंगे। अभी तो फ़िलहाल कोई ट्रेन के आसार नज़र नहीं आ रहे। ये खैर किसी ट्रेन का एक अभी पश्चिम लाइन जाने के लिए तैयार है, तो चलें। तो 15 अब कराची एक्सप्रेस GO 4952 के साथ कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 2 से चलने के लिए तैयार है बिल्कुल। खैर सिग्नल तो इसके लिए येलो हो चुका है, तो ब्रेक कॉम्पोजिशन की भी ऐसी की तैसी हुई भी है। लोगों के पीछे बिल्कुल 8 नंबर इकॉनमी क्लास लगी हुई है और AC लास्ट में। तो पता नहीं अब कब विसल होता है इसका, जो विसल से भी डर लगता है। अरे भाई बजा दो जल्दी से विसल। खैर इसके तो उससे भी डर ही लगता है ना? और इसका भी काफ़ी मज़ा लेता है बैग विसल जब बज रहा हो या वैसे कभी। पर ये है कि जब इसका डिपार्चर होना हो तो खैर हाथ हिल जाता है, बंदा काम जाता है। तो सिग्नल भी डाउन हुए हैं इसके लिए, आगे वाला बिल्कुल ग्रीन हुआ है इसके लिए। अब पता नहीं क्यों नहीं है रवाना हो रही, क्या वजह बनी है। इधर येलो और अगला ग्रीन है इसके लिए। कोई टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है। तो अब रवाना हो रही है 15 अब कराची एक्सप्रेस GO 4952 के साथ कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म 2 से। चलें, अच्छा ही ऑन है, इतना ज़्यादा इसने हिलाया नहीं। चारों लाइटें ऊपर की और नीचे की दोनों डिश लाइट्स काम कर रही हैं। और ये मूव होना शुरू कर दिया है। तो 8, 7 और 6 इकॉनमी क्लास पहले है, उसके बाद 5 आ गई। शाह हुसैन की कोच है।
4 नंबर आ गई। काफ़ी रश है, ख़ुसूसन 4 जून, कल 5 जून, 7 जून को ईद है, तो ये 3-4 दिन तो काफ़ी रश रहेगा ट्रेन्स में, इवन कि ईद वाले दिनों में भी। तो ये ग्रीन लाइन वाली CRRC कोच लगी हुई इकॉनमी की। थी आज की हमारी 15 कराची एक्सप्रेस 014 अवे 52 मिनट पर था, और कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 2 से ये रवाना हो चुकी है। तो 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आ रही है, और ये आई गेस 152 डाउन शाह लतीफ़ पहुंच रही है। या 48 डाउन होगी, सॉरी मैंने गलत शायद बोल दिया, अब आती है करीब तो पता चलेगा, ट्रैकर पे मैंने नहीं देखा। GM 30R 82-16 लीड पर है, तो ये 152 डाउन शाह लतीफ़ है। एक, दो, तीन, और 4, यानी सिर्फ 3.5 कोचेज़ बनती हैं इसकी, तो काफ़ी ज़्यादती है इस ट्रेन के साथ। कम से कम 10 कोचेज़ भी होती थी तो इस पर इतना रश होता था कि लोग नीचे बैठ बैठ के सफ़र करते थे। तो ये है कि बस अब क्या किया जा सकता है। तो ये कराची कैंट रेलवे स्टेशन पहुंच रही है, और फिर अपना अगला स्टॉप आखिरी कराची सिटी रेलवे स्टेशन पर करेगी। और वो दूर से आप देख सकते हैं 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस का एक वॉशिंग लाइन से निकल रहा है और प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आएगा। तो द लेजेंडरी ट्रेन द ग्रीन लाइन एक्सप्रेस 5 अप का रिप्लेस हो रहा है कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर। तो इसकी कोचेज़ भी ज़रा देखते हैं अब क्या सूरत हाल है। खैर अल्हम्दुलिल्लाह यही ट्रेन है जो बेहतर है, सबसे बची हुई है, पर यह है कि फिर भी इसमें कुछ सहूलियात जो हैं उसका फुकदान है, क्योंकि एक लग्जरी ट्रेन का नाम दिया जाता है, तो वैसे ही इसमें सहूलियात भी होनी चाहिए। AC स्लीपर इसमें लगना चाहिए, और एक बिल्कुल एक जैसा हो, और किराए में ज़रा नज़रसानी करनी चाहिए, और क्या कहते हैं सहूलियात में भी ज़रा इजाफा हो। तो सबसे पहले ये लगी हुई है। ब्रेक वैन
कोच नंबर 1, फिर पावर वैन, उसके बाद CRRC इकॉनमी 3 नंबर, फिर 4 नंबर इकॉनमी। लाहौर कोटा की कोचेज़ हैं ये। फिर 5 नंबर जो है ये AC स्टैंडर्ड, नंबर भी AC स्टैंडर्ड, 7 नंबर भी AC स्टैंडर्ड, 8 नंबर भी AC स्टैंडर्ड। तो मेरी नज़र में ग्रीन लाइन का AC स्टैंडर्ड AC बिज़नेस से बेहतर है। बस ये कि AC बिज़नेस में आपको प्राइवेसी मिल जाती है, पर ये पुरानी CNR कोचेज़ को इनने पेंट किया हुआ है, ये कोई न्यू कोचेज़ नहीं है। हाँ, न्यू आई होती तो शायद कुछ बेहतरी होती है इनमें, पर ये पुरानी CNR कोचेज़ को पेंट किया हुआ है। तो ये 9 नंबर और 10 नंबर AC बिज़नेस गुजरे। उसके बाद फिर AC बिज़नेस तो सारे CNR हैं, और एक तो खैर ये डार्क ग्रीन वाला लगा हुआ है। खैर कोचेज़ के रंग एक जैसे होने चाहिए। ये पार्लर कार लगी हुई है। फिर AC स्टैंडर्ड, ये पिंडी कोटा है, एक और AC स्टैंडर्ड। फिर आगे 2 इकॉनमी होंगी और पावर वैन। मैंने ट्रैवल किया था तो ये है कि पावर वैन, लोगों से पीछे पावर वैन, उससे पीछे मेरी कोच थी। तो 14,001 CRRC की पहली इकॉनमी कोच पाकिस्तान रेलवेज़ के लिए। और फिर अब ये पावर वैन, खैर इसकी पेंट स्कीम ठीक है तो पर है CFI। तो देखते हैं कौन सा RG फ्रंटेक में था। तो 52 से पर 1 के साथ रेक प्लेस हुआ है 5 अप का प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर। GU40 9013। अब पता नहीं है 5 अप की पावर है या किसकी है, 5 अप की हो सकता है शायद हो। और इसके पीछे AG30 6017, वो 43 अप शाहहुसैन एक्सप्रेस के लिए होगा। तो ये 5 अप की पावर लग रही है मुझे कि 9013 आज बीट करेगा। तो चलें फिर भी देखते हैं। जी बिल्कुल, GU40 9013 लीड करेगा 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस को इंशाल्लाह, कराची कैंट रेलवे स्टेशन से लाहौर जंक्शन तक। तो वो आ रहा है अटैच होने के लिए 5 अप के साथ। भाई कपल करेंगे लोकोमोटिव। खैर लगता आसान है पर ये इतनी आसान जॉब नहीं होती, मुश्किल जॉब में से एक है।
हमारे प्यारे असिस्टेंट लोको पायलट अली मलिक भाई आज वर्क कर रहे हैं 5 अब। फोर्टीन डाउन अवाम एक्सप्रेस भी HJMU 30R 8226 के साथ प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर पहुंच रही है। लेट आ रही है तकरीबन 2 सवा 2 घंटे। डबल आपसी ब्रेक वैन लगी हुई है। फोर्टीन डाउन अवाम एक्सप्रेस पहुंच चुकी है और अब देखते हैं हमारी 43 अब कम लगती है। 1 अप प्लेस हो चुकी है तो 37 अपने भी चल रहे हैं और 145 37 ही बेचारी आज लेट है। उसका रेक भी 17 अप को दे दिया गया है, सॉरी उसका रेक दे दिया गया है रहमान बाबा को। और शक्कर का रेक मिल्लत को, और मिल्लत वैसी लेट आई थी शाम में बेचारी तो उसका रेक दिया गया है फरीद को, पर वो अभी तक आई नहीं, लेट है और कुछ आसार पता नहीं। हालांकि 9 बजे उन्होंने कहा था सिटी से चल जाएगी, पर देखें फिर कब तक चलती है वो भी। 1 अप खैबर मेल के लिए जियो 4939 जा रहा है प्लेटफॉर्म नंबर 7 की तरफ, उसके साथ अटैच होने के लिए। ग्रीन हो गया सिग्नल 5 अप के लिए, तो 5 अप बस रवाना हो गया। लाइट्स भी ऑन हो चुकी हैं तो अब रवाना होगी 5 अप। ग्रीन लाइन एक्सप्रेस रवाना हो रही है कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 से जियो 4913 के साथ। तो हमारे प्यारे दोस्त असिस्टेंट लोको पायलट अली कौसर भाई वर्क कर रहे हैं।
मिनट लेट हो चुकी है ट्रेन, अब पता नहीं क्या वजह बनी है। तो अब रवाना हो रही है 5 अब ग्रीन लाइन एक्सप्रेस कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 से। हमारे प्यारे भाई असिस्टेंट लोको पायलट अली कौसर भाई वर्क कर रहे हैं 5 अब ग्रीन लाइन।
थी आज की हमारी 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस जियो 14 अवे 13 लीट पर था और कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 1 से रवाना हो चुकी है। तो हम इंतज़ार है अपनी 43 अप शाउसिन एक्सप्रेस में, जिसने कज़न को बिठाना है। उसको कुछ पता नहीं है, अल्लाह करे आप प्लेस हो जाए जल्दी। तो चलें, 43 अब प्लेस हो रही है। तो रिप्लेस हो रहा है 43 अब शाउसिन एक्सप्रेस का। तो 1 नंबर कोच लगी हुई है ये। तो 4 नंबर कोच है कज़न की, लगता है पीछे ही होगी सबसे। तो 2 नंबर कोच है ये, और ये 3 नंबर कोच है। ये 4 नंबर कोच जा रही है। नंबर कोच 7 नंबर कोच, 8 नंबर कोच, 8 के बाद डायरेक्ट 10 9 नंबर कोच नहीं लगी हुई। 11 के बाद आया 14 13 नंबर भी नहीं लगनी थी, नहीं लगनी थी। 12 के बाद 15 और फिर पावर वैन। चलें कज़न से मिलते हैं, उनको बिठाते हैं, उनकी कोच पीछे है तो मुझे पीछे जाना पड़ेगा। तो AG 30 60 17 अटैच है 43 अब शाउसिन एक्सप्रेस के साथ। अब शाउसिन एक्सप्रेस AG 30 60 17 के साथ रवाना हो रही है कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 2 से। तो अल्लाह ताला मुसाफिरों को और मेरे कज़न को, खैर उनसे आपका तारुफ नहीं करवाया, पर पहले शायद करवाया हुआ है अगर मैं गलत ना हो तो। नहीं, वो दूसरे कज़न से करवाया था, वो भी उनके भाई थे। तो खैर अगली दफ़ा करवाएंगे। अफरा तफरी इतनी थी तो ये है कि जहन में नहीं रहा मेरे। तो खैर अल्लाह ताला उनको और तमाम मुसाफिरों को खैर खैरियत से अपनी मंजिल पर पहुँचाए। तो 37 अब फरीद एक्सप्रेस HGMU 30R के साथ पहुँच रही है और 43 अब बस रवाना हो रही है यहाँ से। एक अपना चीता AG 30 और एक अपना लेजेंड HGMU 30। तो राइट हो गया है। तो ये रवाना हो रही है, एक किस्म का पैरेलल एक्शन बन रहा है हल्का फुल्का। एक ट्रेन रवाना हो रही है, पहुंच रही है।
ऑटोमोटिव आगे तक ही आएगा, XJMU 37 का। तो 43 अब रवाना हो रही है कराची कैंट रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 2 से। ये थी आज की हमारी 43 अब शाहसन एक्सप्रेस EG 3060 लीड पर था। और आपने बहुत और दूसरी ट्रेन के एक्शंस देखे, तो खैर मैं अपने कज़न को छोड़ने आया था 43 अब पर। खैर 1.5 घंटा तकरीबन लेट गई है, बल्कि ज़्यादा ही, 1.25 घंटे के करीब। तो ये कि चलें, बाकी बात अभी ज़रा रोशनी में करते हैं आपसे। तो ये रोशनी मिली है, तो खैर ये ईद स्पेशल व्लॉग होगा मेरा। तो आज तो खैर 4 जून है, तो पर ये व्लॉग आपको देखना इंशाल्लाह नसीब होगा 7 जून ईद वाले दिन, ईद उल अज़हा। तो ये कि बस आप सबको फिर से एक दफ़ा ईद मुबारक। अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल फरमाए, कुर्बानी को कबूल फरमाए और हज कबूल फरमाए। और ये कि उम्मत के हाल पर रहम फरमाए, ख़ास तौर पे मज़लूम मुसलमान, फ़लस्तीन, गज़ा के मुसलमान, और कहीं भी किसी भी इंसान, किसी भी मुसलमान पर जुल्म हो रहा है और मज़लूमियत की ज़िंदगी गुजार है। अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए, सबके हालातों को बेहतर फरमाए। और जो बंदा जिस वजह से परेशान है, अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए। तो यह है कि अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान और शहर कराची में भी यह है कि रहम करम फरमाए अपना। तो यह है कि ये ईद स्पेशल रेल फेयरिंग आप देखेंगे। खैर लंबा हो गया काफ़ी व्लॉग, पर यह है कि जैसा भी है अब अपलोड करना पड़ेगा। तो आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। यह है कि अल्लाह ताला हमें खुशियाँ नसीब फरमाए। तो इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियोज़ में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।